समाचारों की शुरुआत करने से पहले आइए मिलाते हैं आज की सुर्खियों पर। धर्मपुर में टेलीस्कोप की सहायता से लोगों ने सूर्य ग्रहण देखा। पार्टी में सूर्य ग्रहण के चलते मंदिरों के दरवाजे बंद देखे गए। संप्रदेश दादरा नगर हवेली में समग्र शिक्षा विभाग द्वारा टाउन हॉल में CWSN कैंप का हुआ था आयोजन। 6 माह पहले शराब के गुनाह में वांटेड आरोपी को पार्टी पुलिस ले आई। अब समाचार विस्तार से। धर्मपुर में नागरिकों ने टेलीस्कोप की सहायता से सूर्य ग्रहण देखा। समग्र विश्व में महत्व की माने जाने वाली खगोलीय घटना देखने को गुरुवार के रोज मिली थी। भारत के कई क्षेत्रों में सूर्य ग्रहण देखा गया था, तो वलसाड जिले के धर्मपुर में आए विज्ञान केंद्र में ये घटना को देखने के लिए विशेष व्यवस्था की गई थी, जिसके लिए टेलीस्कोप और चश्मे से ये विरल घटना के दर्शन किए गए थे। सुबह 8:04 से शुरू हुए सूर्य ग्रहण को देखा गया था। अब के बाद जुलाई 2020 में सूर्य ग्रहण फिर से देखा जाएगा। जिला विज्ञान केंद्र धर्मपुर नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम द्वारा आज रोज जिला विज्ञान सोलर इक्लिप्स एट्ले कि सूर्यग्रहण खंडग्रास सूर्यग्रहण जुवा आयोजन करनी अंदर सेलेस्ट्रॉन सीपीसी 800 मॉडल पर सोलर फिल्टर फिट कर टेलिस्कोप द्वारा ग्रहण बताई है। आ उपरांत सन फिल्टर ग्लास गोगल्स की मदद की लोग सूर्यग्रहण जो रहा है। आ उपरांत टेलिस्कोप प्रोजेक्शन द्वारा આપણે ગ્રહણ જોઈ રહ્યા છે અને સોફ્ટવેર સિમ્યુલેશનની મદદથી પણ ટીવી પર આપણે આ ગ્રહણને જોઈ રહ્યા છે। આજે જે અહીંયા સૂર્યગ્રહણ માટે જે બનાવવામાં આવ્યું છે, જે તૈયારી કરવામાં આવી છે, એ ખૂબ જ સરસ છે। અહીંયા આપણે જોઈ શકીએ છીએ તે પ્રમાણે 4 રીતે અહીંયા સૂર્યગ્રહણ આપણે જોઈ શકીએ છીએ। એક ફિઝિકલ ટેલિસ્કોપ છે, એક સેલેસ્ટ્રોનનો ટેલિસ્કોપ છે, એક આપણે સન ફિલ્ટર ગ્લાસીસ છે, અને ત્યાં LCD પર પણ બતાવવામાં આવે છે। આજના સમયમાં આપણે જોઈએ તો બધા લોકોને અંધવિશ્વાસ હોય છે કે આપણે જો સૂર્યગ્રહણ નરી આંખે જોઈએ તો આપણી નજર જતી રહે છે અને દેખાતું બંધ થઈ જાય છે, પણ આ તો એક ખગોળીય ઘટના છે, તેના માટે એવું કંઈ હોતું નથી। અને મને ખૂબ જ મજા આવે છે જો આ, અને આ સૂર્યગ્રહણ ખૂબ જ રેર થાય છે, અને જો આવું સૂર્યગ્રહણ હોય કે ચંદ્રગ્રહણ હોય તેનું આવું આયોજન થતું રહે તો આજુબાજુના લોકો અને સર્વે જનતાને પણ ખૂબ આનંદ થઈ શકે છે। કપરાણા કે આદિવાસી સમાજ દ્વારા સૂર્યગ્રહણ કો અનિખત તરીકે સે દેખા ગયા। વલસાડ જિલ્લે મેં ખગોલીય ઘટના કહા જા શકે એસી ઘટના સૂર્યગ્રહણ હુઆ થા, જો કે કઈ માન્યતાઓ કે મુતાબિક આંખો સે દેખા નહીં જા સકતા હો, જિસકી વજહ સે આદિવાસી સમાજ દ્વારા બરસો સે કઈ સારે પ્રયોગ અપનાતે હૈ। ઉસમે સે એક હૈ કાંસે કી થાલી મેં એક છડી, જો ગુજરાતી મેં સાંબેલુ કહા જાતા હૈ, ઉસે રખા જાતા હૈ। જહાં તક સૂર્યગ્રહણ ચલતા હૈ તબ તક વો ખડા રહેતા હૈ, ઓર જૈસે હી સૂર્યગ્રહણ પૂરા હોતા હૈ તો સાંબેલા ગિર જાતા હૈ। તો ધરમપુર ઓર કપરાણા મેં કઈ સારે આદિવાસીઓને યે પ્રયોગ સે સૂર્યગ્રહણ કો દેખા થા। આજે સૂર્યગ્રહણ હતું, સૂર્યગ્રહણનો જે મહિમા છે કે આપણે આ વિડીયો દ્વારા જોઈ રહ્યા છીએ કે સૂર્યગ્રહણ એટલે આપણા આદિવાસીની જે પરંપરા અને સંસ્કૃતિ જે છે કે આ કાંસાની થાળી અને જે સાંબેલું જે આપણે એમાં થાળીની અંદર જોઈ રહ્યા છે, જે જેવી રીતે સૂર્યગ્રહણ પકડે છે ત્યારે એ સાંબેલું ધીરે ધીરે હાલતું છે, અને જ્યારે જ્યાં સુધી પકડ આવશે ત્યાં સુધી એ હાલતું રહેશે, અને જેવો સૂર્યગ્રહણ છોડી દે એના પછીથી એ સાંબેલું ઓટોમેટિક પડી જાય, તો એ પ્રકૃતિની અસીમ એક ચમત્કાર અને એક પ્રકૃતિની જે શક્તિઓ છે, જે એનર્જી છે, જે પ્રકૃતિ સાથે એનો નાતો રહેલો છે કાંસાની થાળી અને સાંબેલું, એના ઉપરથી અનુમાન થાય કે ખરેખર આ પૃથ્વી ઉપર ઘણી બધી અન્ય શક્તિઓ રહેલી છે, પણ એનો પારખવો એવો વાતાવરણના અનુરૂપ થતી હોય જે આપણે આ વિડીયો દ્વારા જોઈ રહ્યા છે। સાંકા આખરી ગ્રહણ કા વેદ શરૂ હુએ 15 ઘંટો તક ચલા। ગુરુવાર કે રોજ સાલ કા આખરી ગ્રહણ રાત્રિ સે લેકર સુબહ 11:05 પર
पूर्ण हुआ था और लोगों ने इस सूर्य ग्रहण को देखा था। ये ग्रहण तेज होने की वजह से नगर के सभी मंदिरों को बंद देखा गया था, साथ ही गर्भवती महिलाओं के लिए भी ये सूर्य ग्रहण को मोक्ष तक रखने के लिए माना गया था। इस ग्रहण में कर्क, तुला, कुंभ और मीन राशि के जातकों के लिए उत्तम फल की प्राप्ति होगी, जबकि मेष, मिथुन, वृश्चिक, सिंह के लिए मध्यम और वृषभ, धन, कन्या, मकर और अन्य जातकों के लिए अशुभ फल की प्राप्ति हो सकेगी। ग्रहण के विषय में पाटी वैजनाथ मंदिर के पुजारी कनुभाई रावल ने समग्र जानकारी दी थी। आ ग्रहण मोटा में मोटो छे, गई काले एटले 25 तारीख ने सांजे 8 वागे तेना वेद आरंभ थई गया था अने आजे 26 तारीख ने गुरुवार 11 ने 5 मिनिटे ग्रहण मोक्ष थशे अने आजे वेरी सवारे मंत्र जाप चालू छे, जेना जे गुरु मंत्र होय, उद्योग जेना जाप होय, ओम ढोम अग्रती वासो रे होय, जेना जे जाप होय छे जाप थाई छे हूँ करू छू अने આનું અધિક ફળ મળે છે। 10 મારા કરો તો 10,000 પુણ્ય મળે છે, 10 ગણું પુણ્ય મળે છે જપ કરવાથી। અને આજે મંદિર વહેલી સવારથી બંધ છે, 11 વાગે ખોલશે મંદિરમાં બંધ રાખવાનું, કારણ કે કોઈ પૂજા નહીં થઈ શકે, કોઈ એક નથી સ્પર્શ નહીં થાય અને પૂજાને કોઈ પાણી કે અભિષેક પૂજા કોઈ વસ્તુ થાય અથવા હવે ગઈકાલે રાત્રે 8 વાગ્યાથી મંદિરે તારા મરી દીધા છે। અગે પૂજા થશે પછી આરતી થશે, લગભગ 12 વાગે આરતી થશે। મહિલા લોકો હોય તો તે લોકો બહુ પારું પડે છે, વેદથી પારું પડે છે, વેદ ગઈકાલે 8 વાગે આરંભ થયા છે અને તે લોકો આજે 11 વાગ્યા સુધી પારું છે। પાણી માટે છું પ્રવાહીમાં લોકો પી શકે, ચા કોફી પ્રવાહી ચાલી શકે, પણ ચાવવા વગરની વસ્તુ ખાઈ શકે। Stationery and Xerox welcomes you to a new stationery and gift shop in Dilipnagar. We have all types of branded schools and office stationery such as Navneet, Domes, Camlin, Classmate, branded office files, box files, diaries, compass pouches, water bottles, tiffin school bags, plastic folders, USB sticks and all Xerox copies, paper, color print, lamination and Xerox. And also we have all types of gift articles, gift kits, various statues, showpieces, fashionable handbags, purses, crockery, perfume, wristwatches, wall clocks, photo frames, sceneries, decorative night lamps, room sprays, keychains, soft toys and games items like laser lights, batteries, torch, project items like minor motors and also glue gun, all types of birthday items, colorful balloon, candles, caps, etc. all are available at our shop. Please to visit to our shop name Sai Krupa Stationery and Xerox and Gift Shop in Dilipnagar. Brigade ka swagat hai.
સંપ્રદેશ દાદરાનગર હવેલી મેં સમગ્ર શિક્ષા વિભાગ દ્વારા ટાઉન હોલ મેં CWSN કેમ્પ કા હુઆ થા આયોજન સંપ્રદેશ દાદરાનગર હવેલી મેં સમગ્ર શિક્ષા દ્વારા સિલવાસા મેં ટાઉન હોલ મેં દિવ્યાંગ બચ્ચોં કે લિયે શોધ કેમ્પ CWSN डिटेक्शन कैंप फॉर चाइल्ड विद स्पेशल का आयोजन किया गया था। कार्यक्रम में दादरा नगर हवेली की 10 पंचायतों को बुलाई गई थी। कैंप सुबह 10 बजे से लेकर 1 बजे तक चला था, जिसमें 10 पंचायतों के कुल 45 बच्चों का रजिस्ट्रेशन किया गया था। रजिस्ट्रेशन किए गए बच्चों को उनके दिव्यांगता के प्रमाण पर साधनों के साथ सर्टिफिकेट निःशुल्क दिए जाएंगे। खानवेल में भी ये कैंप का आयोजन 27 दिसंबर 2019 के रोज रखा गया है, जिसमें भी प्रदेश की 10 पंचायतें हिस्सा लेगी। आज जो हर साल में जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए समग्र शिक्षा अभियान के थ्रू हम लोग असेसमेंट कैंप रखते हैं। जो दिव्यांग बच्चे हैं उनको जो आलिमको से डॉक्टर्स आते हैं जबलपुर, तो वो आइडेंटिफाई करेंगे बच्चों को और उनको जो ज़रूरत है वो आइडेंटिफिकेशन फिर देंगे। दो महीने के बाद आइडेंटिफिकेशन। अच्छा, ये इसके बाद 2 महीने के बाद कैंप लगाएंगे, सो बच्चों को वितरण करेंगे। हाँ, और तभी मतलब जो बच्चों को आज जो मतलब आइडेंटिफाई हो जाएंगे, जो बच्चों को मतलब किसी बच्चों की हियरिंग मशीन होगा, किसी को बच्चे को मतलब पैर में ऐसे कुछ चलने में दिक्कत है तो उनको कैलिपर्स देंगे, अगर ज़्यादा दिक्कत है तो ट्राईसाइकिल भी देंगे, व्हीलचेयर भी देंगे, और कुछ बच्चे बेडलेस हैं उनके लिए सीपी चेयर भी होंगे। ऐसे मतलब बच्चों को उस टाइम पर आइडेंटिफिकेशन देंगे। कितने बच्चे आ जाए? आज बच्चे 45 बच्चे आए हैं। तो ये अभी कैंप एक ही दिन का है कि और चलेगा? ये कल खानवेल में रखेंगे, जो मतलब रखोली के उस एरिया से, जो वासोड़ा से लेके दुधनी मांदोनी आंबोली खानवेल ये सभी एरिया से बच्चे आएंगे, जो स्कूल में पढ़ते हैं ऐसे बच्चे आएंगे। 6 महीने पहले शराब के गुनाह में वांटेड आरोपी को क्या गया गिरफ्तार? पाड़ी पुलिस थाने में 6 महीने पहले टाटा डंपर ट्रक में 13 जून 2019 के रोज 2548 नंग शराब की बोतलें, जिसकी कीमत 3,800 के साथ चालक को पकड़ लिया गया था। पुलिस जांच में पकड़े गए वांटेड आरोपी के तौर पर दमन देवका ताईवार के सीताराम सोमनाथ विश्वकर्मा निवासी फकीर भाई की चाल को पार्डी पुलिस थाने में गुरुवार को लाया गया था और पूछताछ के दौरान उसने अपना पूरा नाम और पता दिया था। किस तरह से काम करते थे आप? सर मेरे को बोलते थे गाड़ी लेने का है, आधार कार्ड ऐसे नहीं बनवाया था, लेके बोलते पैसा दूंगा, मैं समझ नहीं पाता था तो ये कैसे करते थे कैसे नहीं करते थे। सर तू किस तरह से काम करता था? लेकिन सर मैं नौकरी के साथ काम सेठ किस तरह से? सेठ तो अपना जैसे तो पूजा सुधा करवाता था। सेठ कहाँ रहता है? सेठ रहता है सर। आप गाड़ी की जमीन तरफ? सर ये लोग बोलते थे भेजते थे कैसा, लेकिन कैसा बोल रहे थे? ये लोग किसी को बुला के पार्टी वाले को बात करते थे, बात करने के बाद अपना पैसे भी देते थे। कौन है? मोहन भाई समाचारों के अंत में आइए एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। धर्मपुर में टेलीस्कोप की सहायता से लोगों ने सूर्य ग्रहण देखा। पार्टी में सूर्य ग्रहण के चलते मंदिरों के दरवाजे बंद देखे गए। संप्रदेश दादरानगर हवेली में समग्र शिक्षा विभाग द्वारा टाउन हॉल में CWSN कैंप का हुआ था आयोजन। 6 माह पहले शराब के गुनाह में वांटेड आरोपी को पार्टी पुलिस ले आई। तो ये जब तक के दमन न्यूज़ के समाचार, नए समाचार, नई घटनाओं के साथ फिर मिलेंगे। नमस्कार।